अगर कोई ट्रेन पटरी से उतर जाए तो उसे दोबारा ट्रैक पर कैसे लाया जाता है, आइए जानते हैं। लेकिन इससे पहले रेल फैन वाले इस वीडियो को एक लाइक कर देना। दरअसल रेलवे के पास इसके लिए एक स्पेशल टीम होती है, जिसमें सबसे पहले हादसे वाली जगह को पूरी तरह से सुरक्षित किया जाता है। फिर इंजन या कोच के वेट और सिचुएशन के हिसाब से प्लान बनाया जाता है। इसके बाद हाइड्रोलिक जैक, क्रेन या रियर रीलिंग रैंप की मदद से डीरेल कोच को धीरे धीरे वापस पटरी पर चढ़ाया जाता है। ट्रैक की मरम्मत, टेस्ट रन और सुरक्षा जांच के बाद उस लाइन पर ट्रेनों को दोबारा से चला दिया जाता है।